हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपको अपने चैनल सौम्या श्री घरेलू उपचार में स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सूखी खांसी के घरेलू उपचार। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी हम नए वीडियो अपलोड करें आप तक सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर शेयर करें। तो चलो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। खांसी के लिए लौंग का प्रयोग। आप 4 या 5 लौंग लें, उसे कूट लें, फिर कूटे हुए लौंग में शहद मिला लें। फिर इसे दिन में 2 बार सुबह शाम खाएं। आपकी खांसी पूरी तरह से जल्दी ठीक हो जाएगी। यह सबसे अच्छा कारगर उपाय है, आप इसे जरूर ट्राई करें। टिप्स नंबर 2, खांसी के लिए अदरक का उपयोग। अदरक खांसी के लिए नेचुरल दवाई है। अदरक के कुछ टुकड़े 1 कप पानी में उबाल लें, फिर इसमें 2 चम्मच शहद मिलाएं और इसे दिन में 2 या 3 बार पिएं। खांसी में जरूर आराम मिलेगा। इसके अलावा आप अदरक के कुछ टुकड़े ऐसे ही चबा सकते हैं, खांसी में आराम मिलेगा। टिप्स नंबर 3, खांसी में तुलसी का उपयोग। तुलसी के पत्तों का रस निकालकर उसमें शहद मिलाएं, फिर इसमें अदरक का रस भी मिलाएं। इसे आप रोज दिन में 2 बार पिएं। आपकी खांसी में जरूर आराम मिलेगा। टिप्स नंबर 4, अदरक वाली चाय। सर्दी खांसी में अदरक वाली चाय पीने से खांसी में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। आप अपनी रोज की चाय में तुलसी, काली मिर्च, अदरक तीनों को मिला लें। इससे आपकी खांसी में बहुत जल्द आराम मिलेगा। टिप्स नंबर 4, काली मिर्च का उपयोग खांसी के लिए। काली मिर्च भी कफ में बहुत आराम देती है। इसे पीसकर दूध में मिलाकर पिएं, इससे आपको खांसी में आराम मिलेगा। इसके अलावा इसे पीसकर शहद में थोड़ा भून लें, फिर इसे रोज खाएं। इससे आपकी खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।